नदी के किनारे एक हंस एक घोंसला बनाती है और फिर उसी में अंडे देती है। फिर कुछ दिनों में अंडों से चूजे निकलते हैं। हंस बच्चों से बहुत प्यार करती है। फिर एक दिन तेज तूफान आता है और हंस का घोंसला नदी में गिर जाता है और पानी के बहाव के साथ बहने लगता है। फिर एक मगरमच्छ घोंसले को अपनी पीठ पर उठाकर उसे नदी के किनारे ले आता है। हंस अपने बच्चों को सुरक्षित देखकर खुश होती है, लेकिन फिर भी रोने लगती है क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।